जी, तो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपको फ्रिज में जो डैमेज पीस आया उसको मैं रिव्यू करवाता हूँ। इस तरह से ये डैमेज है ऊपर से, तो इसको डेंट वगैरह निकालने के बाद दोबारा मार्केट में रीसेल कर दिया जाएगा और रीसेलिंग भी इसकी मार्केट प्राइस के हिसाब से होगी, ठीक है। और इसमें दुकानदार को बड़ा अच्छा प्रॉफिट बच जाएगा और आप काइंडली स्कैम से बचें। और जब भी आपने फ्रिज लेनी हो तो आप प्रीमियम क्वालिटी की लें, ठीक है। 10 साल वारंटी के साथ फुल ओके पीस लें, तो उसके लिए आप हमारे साथ रब्ता करें। आपको पूरी तसल्ली करवा के फिर आपको फ्रिज दी जाएगी और बहुत ही अच्छी कीमत पे।